बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का टोटका सर्दियों के हवाले से जितनी भी बीमारियां हैं उनके लिए एक ही शाफ़ी टोटका, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और नमूनिया। अगर किसी भी दवाई से आराम नहीं आ रहा तो इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल से मर्ज़ जड़ से ही जाता रहेगा। आसान और सस्ता तरीन टोटका है और इसके अलावा अगर आप इसे मुस्तकिल इस्तेमाल करते हैं कुछ दिन तो इंशाअल्लाह चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का शर्तिया ख़ात्मा होगा। तो इसका सिर्फ़ एक ही जुज़ है, वो है जी पोस्त कोकिनार, जिसमें से खिशखास निकलता है। इसमें से खिशखास निकालने के बाद इसका जो पोस्त है, जो छिलका है, वो बच जाता है। तो आप इसे इस्तेमाल करें। इसका छोटा सा टुकड़ा आप बग़ैर दूध की चाय में डालकर उबाल लें और उबाल आने के बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने मरीज़ को अपने कप पिलाना है, लेकिन इसके 2 घंटे तक आपने उसको पानी वगैरह नहीं पिलाना। और बच्चों को आप चम्मच के साथ इस्तेमाल करा सकते हैं। बेज़रर और आज़मूदा टोटका है। इंशाअल्लाह इस्तेमाल करेंगे तो सर्दियों में जितनी भी बीमारियां हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। हमेशा खुश रहें, आबाद रहें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।